بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين قال الله الحكيم في كتابه وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم صدق الله العلي العظيم سادات کرام علماء اعظام ضلع کرگل کے مختلف سیاسی تنظیموں کے سربراہان کارکنان کرگل کے غیور عوام جو اس تپتی ہوئی دھوپ میں اپنے علماء کو اپنے سیاسی اکابرین کو سننے کے لیے اور اپنی جائز مطالبات کو منوانے کے لیے لال چوک پہ زیر زمین بیٹھے ہوئے ہیں. عزیزان گرامی، آج اپنی تقریر کا آغاز کرنے سے پہلے میں سفر کے ایک سلسلے میں ضلع سے باہر تھا. اس دوران میں ایک بہت بڑا سانحہ گزرا جس نے ملت اسلامیہ کے لیے عموماً اور شیعیت کی کمر توڑ دی. اس عظیم سانحے پہ کہ سید مقاومت شہید سید حسن نصر اللہ، سید حسن عبدالکریم نصر اللہ صہیونیت کی ایک حملے میں جاں بحق ہوئے، شہادت کے عظیم درجے پہ فائز ہوئے. میں اس عظیم سانحے پہ حضرت ولی عصر امام زمان ارواحنا لہ الفدا اور شیعیت کے علم بردار رہبر معظم انقلاب آغا سید علی خامنائی، تمام مجتہدین اعظام، علماء کرام اور مؤمنین و مؤمنات کو تعزیت و تسلیت پیش کرتا ہوں. ساتھ ہی ساتھ میں ہم نے اس مدرسے سے درس لیا ہے، ہم اس مدرسے کے شاگرد اور طالب علم ہیں جو کسی ایک عظیم رہنما کی شہادت کے بعد پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. ہمارے مدرسے میں انشاءاللہ سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں سیدان مقاومت میدان کارزار میں کھڑے ہیں، لہذا دل چھوٹا کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. امید ہے، سب کی دعا ہے کہ منتقم خون آل محمد کا ظہور جلدی ہوگی اور تمام تر دشمنان اسلام کیفر کردار کو پہنچ جائیں گے. آج بر صغیر ہند و پاک کے عظیم قومی اور سیاسی رہنما کہ جسے پوری ہندوستان، پاکستان، ایشیا میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں امن، شانتی، محبت اور عدم تشدد کا علم بردار کہا جاتا ہے، اور ان کا نام ہے موہن داس کرم چند گاندھی، جنہوں نے انگریزوں کو اس دھرتی سے نکال باہر کر کے آزاد ہندوستان کی اس کھلی فضا میں سانس لینے کا ہم سب کو موقع دیا. اس کے بعد ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب نے اس ملک کی آئین کو ترتیب دیا جس کے تحت ہندوستان میں رہنے والے ہر شہری کو، چاہے وہ کسی بھی مذہب، کسی بھی مسلک، کسی بھی رنگ، کسی بھی نسل یا ذات پات سے تعلق رکھتا ہو، تمام تر بیریئرز کو کراس کرتے ہوئے ہر ایک شہری کو اپنی جائز مطالبات کے لیے، اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پہ آ کے احتجاج کرنے کا حق دیا گیا. لیکن افسوس،
वक्त की दामन में गुंजाइश की कमी है, लिहाजा मैं समेट रहा हूं कि 2019 के बाद से करगिल के अवाम के हुकूकात पर जो शबखून मारा जा रहा है, जैसे अवाम के हुकूक 2019 के बाद से सलब किया जा रहा है, अपने उन जायज मुतालिबात को मनवाने के लिए यहां करगिल में करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस की कयादत में और लेह में लेह अपेक्स बॉडी की कयादत में अवाम पिछले 4-5 साल से सरापा एहतजाज। और रिसेंटली हमारे सुनाम वांगचुक जी की कयादत में लेह से और करगिल से भी हमारे ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यहां के ऑनरेबल सीईसी, यहां के एग्जीक्यूटिव काउंसलर्स और सियासी जो हमारे रहनुमा है उनकी कयादत में एक टीम अपने जायज मुतालिबात को लेके ये मंशा अपने दिल में लेके कि गांधी जयंती को राजघाट पे कौमी राष्ट्रपिता को शब्दांजलि अर्पित करने के बाद अपनी जायज मुतालिबात को लेके मुल्क के वजीर दाखिला और वजीर अजम से मुलाकात करेंगे और जो आवाम के चार मुख्य चार बड़े डिमांड्स हैं ये वजीर दाखिला श्री अमित शाह जी के पास, वजीर अजम हिंद श्री नरेंद्र मोदी जी के पास कि जो हमेशा ये नारा देते हुए नहीं थकते कि मेरी जो सरकार है, मेरी जो जमहूरियत है, मेरी जो हुकूमत है, हमेशा अवाम के लिए मेरे दरवाजे जो है 24 घंटे खुले हुए हैं और सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, ये चार बातें आपकी है मोदी जी कि सबको साथ लेके चलेंगे। लिहाजा आपके इस नारे पे, आपके इस स्लोगन पे भरोसा करते हुए हमारे यहां से भी अवामी नुमाइंदों की कयादत में बुजुर्ग, जवान, खवातीन, बच्चे एक टीम या दो टीम जो है यहां से रवाना हुए है, लगभग 600-700 किलोमीटर का मसाफत तय करने के बाद दिल्ली के बॉर्डर पर जो हिंदुस्तान जिसे जमहूरियत की मां कहा जाता है, जिसे मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है दुनिया में, वहां के दारुल खुलाफा के सरहद पे कदम रखते ही हमारी अवाम के साथ, हमारी खवातीन के साथ, हमारे सियासी लीडरों के साथ जो नारवा सलूक दिल्ली पुलिस ने किया गया वो जमहूरियत हिंद की तारीख में बहुत ही अफसोसनाक तारीख के तौर पर रकम किया जाएगा। जोर से आवाज में दम नहीं आप लोगों की प्लीज। आवाम से तो लिहाजा अंजुमन जमीयतुल उलमा इस्ना अशरिया करगिल की नुमाइंदगी करते हुए पूरे जिले करगिल की आवाम से मेरी दिल्ली गुजारिश है कि जिस तरह से मैंने यहां पे हुसैनी पाक में जब केडीए ने अपनी हड़ताल शुरू की वहां पे भी की, एक अल्लामा साहब की एक शेर आप लोगों के लिए कोट किया था, अपने अपने सुफूफ में जो है इत्तेहाद और इत्तेफाक को पैदा करने की कोशिश करो। कोई भी ऐसी कौम नहीं है, कोई भी ऐसी जगह नहीं है, कोई भी ऐसी लोग नहीं है, आज खानदान में भी बाप और बेटे के दरमियान नजरियाती इख्तलाफात है। कौम में होना, जमीयत में होना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये रहती है कि हर नुक्कड़ पर, हर मोड़ पर हम अपने उस इफ्तराक को जाहिर होने देता है। मैं आवाम को मुबारकबाद पेश करता हूं कि जब सब एक हुए, जब आप लोगों ने इत्तेहाद का मुजाहरा किया तो कितनी खुशी हमारे लिए नसीब हुई। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट,
आज आपके बीच में है। ठीक इसी तरह से आज का हमारा डिमांड है, हम सिक्स शेड्यूल के लिए मांग करते हैं। हम जो बेरोजगार हमारे जवान हैं, खासकर पिछले कितने साल हुए, ये हमारे लीडरों की बालिगुन नसीब है करगिल की, कि हमने कभी भी रियासत से अलग होने का और अलग से यूपी बनाने का मुतालिबा कभी भी नहीं किया। लेकिन जिन्होंने मुतालिबा किया, आज वो किन हालात में जी रहे हैं। लिहाजा हमारी हुकूमत से गुजारिश है कि जितने भी हमारे लीडरान, अवाम, जवान, बूढ़े, मर्द और खवातीन डिटेंशन सेंटर्स के अंदर में बंद किया गया है गैर कानूनी तौर पर, उन्हें फौरी तौर रिहा किया जाए। दूसरी बात, हुकूमत हिंद से हमारी मातबाना अरबाब इख्तदार से गुजारिश है कि हमारे जो लीडरान हैं, इनके साथ एक सदाबहार माहौल में जो हमारी जायज मुतालिबात है, उनके लिए बातचीत का एक माहौल फराहम किया जाए। साथ ही साथ में हमारे जितने भी बेरोजगार जवान हैं, जो पिछले पांच छह सात सालों से जो है वो इंटरव्यूज के लिए इंतजार कर रहे हैं और उम्र की जो हद है वो दूर कर रहा है, ये हमारी मांग है। हम चाहते हैं कि कश्मीर से अलग हो जाने के बाद लद्दाख एक मुकम्मल स्टेट खुद लद्दाख के लिए दर्जा अदा किया जाए, ताकि यहां के अवाम भी, जिन्होंने हमेशा यहां के अवाम ने हमेशा अपने मुल्क की सरबुलंदी के लिए, अपने मुल्क की हिफाजत और दिफा के लिए 62 आप लोगों को याद हो, 71 आप लोगों को याद हो, 47 आप लोगों को याद हो, इसके बाद भी कितनी जंगें हुई, हमेशा से मुल्क के अफवाज के साथ शाना बशाना हमारे अवाम खड़े रहे और अपने मुल्क की तहफ्फुज़ की। लिहाजा आखिरी तौर पर मैं अवाम से यही कहूंगा कि अवाम, आप लोग बुलबुल की मानंद है, आप लोग जोश से रहें, होश से रहें, मोहब्बत और शांति से रहें, वो दिन अनकरीब है कि इंशाल्लाह ये जो चार मुतालिबात हैं, वाकई मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अनकरीब हमारी ये सारी मुतालिबात पूरे होंगे। इंशाल्लाह एक नारा आप लोगों के लिए दूंगा, आप उस नारे का जो है मुट्ठियां बंद करके एक जागे हुए कौम की रूप में आप जवाब देंगे। आवाज दो, आवाज दो, आवाज दो, ना मंजूर, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फॉर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब टू आवर चैनल कारगिल टुडे, क्लिक द शो लिंक्स एंड एंजॉय वॉचिंग द वीडियोस, लाइक अस ऑन फेसबुक एंड फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम। कीप वॉचिंग कारगिल टुडे, कीप एंजॉयिंग कारगिल टुडे, द ओनली वॉइस ऑफ कारगिल लद्दाख।